मेरा मसला ये था, मैं काफ़ी सा पानी नाक से आता था और मुंह से आवाज़ निकलती थी नाक से। ये काफ़ी अच्छा था और मैं परेशान बहुत था ना, इसलिए और इसलिए मैं सिरदर्द में आया हूँ आपके पास इलाज कराने। और तकलीफ बहुत होती है, लोगों को आपकी बात सुनने में, समझने में मुश्किल आती है। मुश्किल आती है, ठीक है, इसलिए ऑपरेशन। चले चले हम कोशिश करेंगे कि इसको बेहतर किया जा सके। बहुत ठीक है, थैंक यू वेरी मच। आ बोले आ ठीक है। मेरा वो था ना, वो खत्म हो गया। ई बोले ई आ बिल्कुल सही है। आ बोले आ ठीक है। अच्छा ठीक है। नाम बताएं अपना। वसीम शाह। वसीम शाह। वसीम शाह, अभी आप जब पानी पीते हैं तो नाक में आता है पानी? नहीं, अभी नहीं आ रहा था। अभी नहीं आ रहा है, ठीक है ठीक है।